إن الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين واجب الاحترام साथियों, बुज़ुर्गों, नौजवानों और मासूम बच्चों, अपने घरों में समात फरमाने वाली पाकीज़ा मुक़द्दस माएँ और बहनों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान की ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे महीने, बहुत सारे दिन और उन दिनों में से बाज़ औक़ात अल्लाह ने ऐसे बनाए हैं कि अगर बंदा उसमें अपने अल्लाह के सामने हाथ उठा ले और जिस तरह कहा उस तरह उठा ले और जिस तरह आका ने किया इस तरह कर ले, तो वो वक्त, वो महीना उसकी मग़फ़िरत का ज़रिया बन जाए, उसकी परेशानियों के हल का ज़रिया बन जाए। अगर इंसान उन वक्तों को कामयाब कर ले और अपने अल्लाह के सामने सरबसजूद हो जाए और अपने अल्लाह को अल्लाह मान कर, माबूद मान कर, उसमें अपने अल्लाह से कुछ मांग लें, तो मेरा अल्लाह बंदे की हर जायज़ तमन्ना को पूरी कर देता है। लिहाजा उन्हीं में से कुछ रहते हैं जिस तरीक़े से शबे कदर की रात है, या उसी तरीक़े से आज की रात शबे बरअत की रात है, खुलासी की रात है, छुटकारे की रात है। जो आज आने वाली रात है वो बड़ी बरकतों से भरी हुई है, रहमतों से भरी हुई है। और उसी के ताल्लुक से मैंने कुरान मुकद्दस की आयत करीमा तिलावत की, जो सूरह दुखान की इब्तिदाई आयतें हैं, जिसमें मेरा और आपका अल्लाह इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलति मुबारका, इससे बाज़ मुफस्सिरीन ने कि इस मुबारक वाली रात से कौन सी रात मुराद है, तो बहुत सारे मुफस्सिरीन इसी तरफ गए हैं कि इससे मुराद शबे बरात की रात है। अगरचे तमाम मुफस्सिरीन नहीं गए, अगरचे तमाम मुहक्किकीन नहीं गए, लेकिन उनमें से बाज़ हिस्सा इसी तरफ कायल हो गया कि इस रात से मुराद यही शबे बरात की रात है। फिर जब हम कुरान के अलावा अल्लाह के नबी की ज़िंदगी को देखते हैं, तो उसमें भी मेरे और आपके आका इस रात में इबादत करते हुए नज़र आते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक रात ज़्यादा अंधेरा है, मैंने रात में उठते वक्त में कि जब आका की मेरे घर पर बारी है, मेरे यहाँ रहने का वक्त है, मैंने अपने हाथ फैला कर के देखा तो आका को न पाया। मेरे दिल के अंदर ख्याल आया कहीं महबूब उठ कर के किसी और के पास तो नहीं चले गए।
گئے، کسی اور کے گھر تو یعنی اہلیہ کے گھر تو نہیں چلے گئے، لہذا جب میں خوب تلاش کرتی ہوں تو میں نے اپنے محبوب کو دیکھا کہ آپ سجدے کے اندر پڑے ہوئے ہیں اور آپ کی آنکھوں کے اندر آنسو ہیں اور آپ اپنی امت کے لیے آنسو بہا رہے ہیں، لہذا میں قریب ہوئی، آقا نے سر اٹھایا۔ فرماتی حضرت عائشہ، میں نے فرمایا یا نبی اللہ، میرے دل کے اندر تو خیال کچھ اور تھا۔ حضرت نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں، اے عائشہ، کیا تمہارے ذہن کے اندر یہ خیال آ گیا کہ میں تمہارے اوپر ظلم کروں گا؟ یعنی یہاں سے ایک سبق حاصل کر لیجئے، اگر آپ کے پاس دو بیویاں ہیں یا تین بیویاں آپ کے نکاح کے اندر ہیں اور آپ ایک کو وقت دیتے ہیں اور ایک کے پاس آپ وقت نہیں لگاتے، تو یہ اس عورت پر ظلم کرنا ہے، یہ اس عورت کے اوپر ظلم کرنا ہے۔ اور یاد رکھنا، کل اللہ اس تعلق سے بھی مجھ سے اور آپ سے حساب اور کتاب لے گا۔ لہذا کیا فرمایا میرے آقا نے، حالانکہ اس تفصیل کا موقع نہیں، صرف ایک سبق جو مجھے اور آپ کو دینا تھا وہ یہی ہے کہ اگر آپ ایک بیوی کا تو خیال کرتے ہیں اور دوسری کے پاس آپ کے لیے وقت نہیں ہے، دوسری چونکہ بوڑھی ہو چکی ہے، دوسری کے بچے زیادہ ہو چکے ہیں، اب آپ اس کو اپنا وقت نہیں دیتے، او اللہ کے نیک بندو، کیا فرمایا تھا میرے آقا نے، ہاں اے عائشہ، کیا تم یہ سوچ رہی ہو کہ میں تم پر ظلم کروں گا، میں تمہارے اوپر ظلم کروں گا؟ نہ عائشہ، آج جانتی ہو کون سی رات ہے؟ آج شعبان کی 15ویں رات ہے۔ آج شعبان کی کون سی رات ہے؟ آج شعبان کی 15ویں رات ہے، جس میں آج میرا اللہ آسمان دنیا پر اپنی رحمتوں کے ساتھ متوجہ ہوتا ہے۔ آج فرشتے تمام کے تمام انسانوں میں اعلان کرتے ہیں، ہے کوئی مغفرت کا چاہنے والا، ہے کوئی اپنی گناہوں کی بخشش کرانے والا، ہے کوئی روزیوں میں برکتیں چاہنے والا، لہذا آج فرشتے یہ اعلان کریں گے۔ اور آج اللہ رب العزت لوگوں کے نصیبوں کو اور اگلے آنے والے سال کو بجٹ لکھیں گے، یعنی کتنے انسان ایسے ہوں گے کہ جو اس دنیا سے رخصت ہوں گے، کتنے ایسے ہوں گے جو بیمار ہوں گے، کتنے ایسے ہوں گے کہ جن کو نقصان دیا جائے گا، کتنے ایسے ہوں گے کہ جن کو فائدہ دیا جائے گا، یعنی آج پورے سال کا رزق لکھا جائے گا، آج پورے سال کا اللہ رب العزت اپنے تمام بندوں کے لیے بجٹ پاس کریں گے۔ لہذا میرے بھائی، میرے اور آپ کے آقا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اس طرح کے کلمات فرما رہے ہیں اور فرماتے ہیں، میرے اور آپ کے آقا، اے عائشہ، تم جانتی ہو آج کی رات اللہ جتنی بنو کلب کی بکریوں کے اوپر بال ہیں، اللہ اتنے اپنے بندوں کو جہنم سے نکال کر جنت عطا کریں گے۔ اس وقت میں ایک قبیلہ ہے بنو کلب، اور اس بنو کلب کی بکریاں بڑی مشہور ہیں، بہت زیادہ بکریاں پالنے والا اس وقت میں یہ قبیلہ ہے۔ اسی کی مثال دے کر کے میرے اور آپ کے آقا ارشاد فرماتے ہیں، اے عائشہ، آج بنو کلب کی بکریوں کے اوپر جتنے اللہ رب العزت نے بال رکھے ہیں، اسی کے برابر آج اللہ اپنے بندوں کو جہنم سے خلاصی عطا کرے گا، اپنے بندوں کو جنت عطا کرے گا۔ لہذا میرے بھائی، یہ میرے اور آپ کے آقا حضرت عائشہ سے ارشاد فرما رہے ہیں۔ ہاں کچھ لوگ وہ ہیں، اب یہاں سے میری اور آپ کی کمیاں سن لیجئے، میری اور آپ کی افراط و تفریط سن لیجئے۔ آج کی رات کے تعلق سے بہت سارے حضرات وہ ہیں جو مبالغہ کرتے ہیں، اور بہت سارے حضرات وہ ہیں جو اس کو بالکل کچھ سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ دونوں کے دونوں غلط ہیں۔ نہ تو اتنا بڑا معاملہ ہے کہ شب قدر سے زیادہ بڑھ جائے، کیونکہ شب قدر اس رات سے زیادہ فضیلت والی ہے، اس رات سے زیادہ برکتوں والی ہے، اس رات سے زیادہ رحمتوں والی ہے، لیکن میں اور آپ غلطی کرتے ہیں، شب قدر کو کوئی جاگنا پسند نہیں کرتا، اور یہ شب برات جو شب قدر کے کچھ بھی برابر نہیں ہے، پوری رات ہم اس میں جاگتے ہیں، جاگنے کا کہیں ثبوت نہیں۔ بات سمجھ رہے ہیں نا، اس رات میں جاگنے کا کہ مکمل رات جاگ کر کے گزارنی ہے کوئی ثبوت نہیں۔ سن لینا نوجوانوں، جو راتوں کو سڑکوں پر ٹہلتے پھرتے ہو، موٹر سائیکلوں سے الٹی سیدھی حرکتیں کرتے ہو،
कुर्ते और पाजामे पहन करके बड़े हजरत जी नजर आते हो, और अगर नींद भी आ जाए तो पानी के जरिए से अपनी आंखों को खोलते हो। इस रात में जागने का कोई सबूत कहीं से कहीं तक नहीं है। हाँ सबूत है, आप इबादत करिएगा, आप तन्हाई में जाकर के अपने अल्लाह को मनाइएगा, आप अपने कमरों में भी अपने अल्लाह को मना सकते हैं, मस्जिदों में आकर के भी अपने अल्लाह को मना सकते हैं, लेकिन ये जो तरीके मैंने और आपने राइज कर रखे हैं इनका शरीयत से कोई ताल्लुक नहीं। तो मैं गुफ्तगू करने चला कि इंसानों ने इफरात और तफरीत से काम लिया। बास इंसान वो हैं जो इस रात को शबे कदर से भी आगे ले गए, और बास वो हैं जो इसको कुछ भी नहीं मानते। दोनों के दोनों गलत हैं मेरे भाई। ये रात फजीलतों वाली रात है, ये रात बरकतों वाली रात है, लेकिन इतनी भी नहीं है कि आप शबे कदर से इसको आगे लेकर के चले जाएं। शबे कदर के ताल्लुक से मेरे और आपके अल्लाह ने पूरी की पूरी सूरत करीमा उतारी है। इन्ना अंसलना फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर। ये पूरी की पूरी सूरत हाँ शबे कदर के ताल्लुक से उतर करके आई है। शबे बरात के ताल्लुक से कोई सूरत उतर करके नहीं आई, कोई आयत बिल्कुल मुफस्सल तरीके से, या इसी तरह किसी मुफस्सिर का कलाम हो, इस तरीके से कोई आयत कुरान करीम के अंदर नहीं आई। मैंने जो अभी सूरह दुखान की आयत पढ़ी है, इसमें बाज़ मुफस्सिरीन तो कहते हैं कि शबे बरात के ताल्लुक से है, और बाज़ कहते हैं कि नहीं नहीं ये भी शबे कदर के ताल्लुक से है। लेकिन मैं और आप अपनी मनमर्जी से, अपने ही दिमागों से सवाब हासिल कर रहे हैं, लिहाजा मेरे भाई ना तो इतनी बढ़ गई है कि शबे कदर से आगे बढ़ जाए, और ना इतनी कम है कि इस रात का कोई सवाब नहीं है। ना मेरे भाई, ये रात फजीलतों वाली रात है, ये रात बरकतों वाली रात है। हाँ लेकिन तरीके सही इख्तियार कर लो, तरीके अपने उलमा से मालूम करके इख्तियार कर लो। खास तौर से मैं कुछ कमियाँ गिनवाने चला, दुआ करूँगा अल्लाह वो कमियाँ मेरे और आपके अंदर से निकल जाएँ, जिनको मैं और आप सवाब समझने लगेंगे, जिनको मैं और आप सुन्नत समझने लगेंगे, और उनका दूर दूर तक सुन्नत से ताल्लुक नहीं है। अगर मैं ये कहूँ कि उलमा उसको बिदात कहते हैं और उलमा ने उसको दीन में ज्यादती कहा है, तो ये कोई वजह नहीं है, ये कोई मुबालगा नहीं है। आओ कुछ कमियाँ मैं तुमको बताता चलूँ। ओ अल्लाह के नेक बंदो, बास वो हैं जो मगरिब से पहले गुसल करते हैं या मगरिब के बाद गुसल करते हैं, ये गुसल कहीं से साबित नहीं है। याद रखना, इस गुसल की कोई रिवायत नहीं है, इस गुसल की कोई फजीलत नहीं है, इस गुसल से कोई गुनाह कम नहीं होते। लिहाजा हाँ, अगर आप ऐसी गर्मी की वजह से या अपने बदन की बू की वजह से अगर आप गुसल करना चाहते हैं तो शरीयत इजाज़त देती है, लेकिन अगर आप ये समझें कि ये गुसल बड़ी फजीलतों वाला है, ये गुसल बड़ी बरकतों वाला है, तो अपने जहन से निकाल देना। अगर इस गुसल को सवाब समझ करके करोगे तो बिदाती कहलाओगे, दीन के अंदर ज्यादती करने वाले कहलाओगे। लिहाजा उसके अलावा इस रात के अंदर कोई गुसल नहीं है, इस रात में किसी गुसल की तरफ इशारा नहीं है। आगे चलिए, इस रात के अंदर नए कपड़े पहनने की भी कोई सवाब नहीं है। नए कपड़े पहनता है कि आज शबे बरात की रात है, लिहाजा नए कपड़े निकाले जाए, नए कपड़े पहनना सवाब है, ये नए कपड़े पहनना भी कहीं से साबित नहीं है। हाँ आपके कपड़े मैले हो गए, आप रोजाना की तरह बदल सकते हैं, आप मैले होने के बाद बदल सकते हैं। लिहाजा ये कि इस रात की वजह से मैं कपड़े बदल रहा हूँ, इस रात की वजह से मैं अपने बच्चों के कपड़े बदल रहा हूँ, तो इस रात में कपड़े बदलने का भी कोई सवाब नहीं है। बात समझ आ रही है? उससे आगे चलिए, सुन ली मेरी माए बहने, इस रात के अंदर किसी खाने की भी फजीलत नहीं है कि इस रात के अंदर फुला खाना बनाया जाए, फुला दे गए फुला चीजें बनाई जाए। इस रात के अंदर किसी खाने की फजीलत भी नहीं है, किसी हलवे हरीरे की फजीलत नहीं है, किसी मीठे और फीके की फजीलत नहीं है, खाने बना करके बांटने की फजीलत भी नहीं है। हाँ अगर आप चाहते हैं कि कुछ गरीबों को फायदा पहुंच जाए, कुछ कमरों को, कुछ कमजोरों को सुकून पहुंच जाए, तो इस ताल्लुक से आप पहले भी सवाब कमाते थे, आज भी सवाब कमा सकते हैं। लेकिन इस रात की वजह से कोई खास खाना, इस रात की वजह से कोई खास खाने का एहतमाम करना, याद रखना ये भी बिदात के अंदर चला जाएगा।
लिहाजा उसके अलावा मैं बड़ी जल्दी और तेज़ी के साथ आपको बातें बतलाने चला। इस रात के अंदर किसी इबादत का भी ख़ास तरीक़ा नहीं है, इस रात के अंदर कोई ख़ास इबादत भी नहीं है। बाद हजरात समझते हैं कि कुला दो रकात पढ़ ली जाएं और इतनी मरतबा कुल अल्लाह पढ़ लिया जाए तो हमारी पिछली नमाजें सब ख़त्म हो जाएंगी, अल्लाह उन सब तमाम नमाजों का सवाब अता कर देगा, और जितनी हमसे नमाजें छोटी हैं उन तमाम का तमाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे ऊपर से गुनाह उतार देगा। ये भी अपने दिमाग से निकाल देना, अगर एक भी नमाज छुटी हुई है जब तक आप उसको अदा नहीं कर लेते अल्लाह माफ़ करने वाला नहीं है। दो रकात पढ़ के सारी नमाजें माफ़ करवाने चले, इसका मतलब यह है कि YouTube पर ज़्यादा ईमान ला रखा है, YouTube के मौलवियों पर ज़्यादा ईमान मजबूत कर रखा है कि जिस तरह किसी ने आकर के कह दिया और बक दिया और हमने उस पर ईमान मुकम्मल कर लिया। ये दीन इतना आसान समझ रखा है कि हमारी 10 सालों की नमाजें दो रकात के अंदर मुकम्मल हो जाएंगी, हमारी 10 साल की छुटी हुई नमाजें, हाँ मैं और आप सिर्फ एक या दो रकात पढ़ के उनको माफ़ करा लेंगे। ये अपने जहनों से निकाल देना, जब तक एक एक नमाज अदा नहीं कर ली जाएगी तब तक मेरा अल्लाह इन नमाजों को माफ़ करने वाला नहीं। ये दो रकातों से या चार रकातों से या एक रात में जागने से अल्लाह पिछली तमाम नमाजों को माफ़ कर देगा? क्या दीन का खेल बना रखा है? क्या दीन का मजाक बना रखा है? लिहाजा मेरे भाई, अगर इस तरीके से कोई दो रकातें पढ़ता है, चाहे वो 1,00,000 मरतबा उसमें कुल अल्लाह पढ़ ले, तब भी पिछली नमाजें कजा माफ होने वाली नहीं है। एक एक नमाज अदा करनी पड़ेगी। लिहाजा मेरे भाई, मैं गुफ्तगु करने चला कि इस रात में कोई ख़ास इबादत नहीं है। आपका दिल चाह रहा है तस्बीह पढ़िए, आपका दिल चाह रहा है कुरान की तिलावत करिए, आपका दिल चाह रहा है रुकू और सजदे करते रहिए, आपका दिल चाह रहा है आप नफलों की नियत बांध लीजिए, आपका दिल चाह रहा है आप तस्बीहात घुमाते रहिए, यासीन पढ़िए, कुरान की तिलावत करिए, यानी जो भी आपका दिल चाहे वो इबादत करें, जो भी आपको आसान लगे वो इबादत करें, जो भी आपको सुकून लगे वो इबादत करें। किसी से मालूम करें कि आज की रात की खास इबादत क्या है, आज की रात की खास नफलें क्या हैं। लिहाजा उसके अलावा बाज़ हज़रात को देखा गया कि वो सलातुत तस्बीह का एहतमाम करते हैं। आप सलातुत तस्बीह पढ़िए, अल्लाह कबूल करेगा, लेकिन सलातुत तस्बीह की जमात जायज़ नहीं है। हाँ, कोई इमाम अपने मुक्तदियों को जमात न कराए, यहाँ तक कि हमारी माएँ बहनें सुन लें, आपकी सलातुत तस्बीह की भी कोई जमात नहीं है। एक घर से दूसरे घर में जा रही हैं माएँ बहनें, क्यों जा रही हैं? फुला आपा हैं सलातुत तस्बीह की जमात कराएंगी। अपने घर में बैठ करके तो कुरान नहीं पढ़ा जाता, अपने घर में बैठ करके तो नमाजें नहीं पढ़ी जाती, फुला आपा के पास चलने लगी हैं, क्यों जा रही हैं? वहाँ सलातुत तस्बीह की जमात होगी, और आपा ने टाइम भी रखा है, 10:45 का टाइम रखा है, आपा उस वक्त में नमाज खड़ी कर देंगी। लिहाजा मेरे भाई, बिल्कुल औरतों के लिए जमात जायज़ नहीं है, न इस रात में न इस रात के अलग कोई औरतों की जमात नहीं है। कोई औरत एक जगह मिलकर के नमाज न पढ़े, तन्हाई के अंदर जाएं, अकेले अपने घर की मस्जिद को बनाएं, अपने घर में कोना इख्तियार करें और उस घर के अंदर इबादत करें। मैं अपने मर्दों से भी कहने लगा हूँ, मैं अपने भाइयों से भी कहने लगा हूँ, अगर आपकी बेटी या आपकी बहन या आपकी बीवी आपसे इजाज़त तलब करें कि मुझे खुला घर जाना इबादत करने के लिए, आप कतन इजाज़त न दें, और दिल के अंदर यह भी ना लाएं कि मुझे गुनाह तो नहीं मिलेगा, मैंने अपनी बीवी को इबादत से रोक दिया। उस बीवी बहन बेटी को कहिए, क्यों दूसरों के घर जाकर के इबादत करती हो? क्या तुम्हारा घर इबादत के लायक नहीं है? क्या तुम्हारा कमरा इबादत के लायक नहीं है? क्या तुम्हारे कमरे के अंदर अल्लाह तुम्हारी इबादत को कबूल नहीं करेगा जो फुला घर के अंदर जा रही हो? अरे, ये घर भी तो बरकतें चाहता है, ये घर भी तो अल्लाह की रहमतें चाहता है, ये घर भी तो अल्लाह की तरफ से अल्लाह की तवज्जोहात चाहता है। तुम कहाँ चली कि मुझे फुला जगह जमात होगी, वहां जाकर के हम सलातुत तस्बीह की जमात करेंगे? जायज नहीं है, मकरूह है, बिदात है। औरतों की जमात न आज की रात में है, न पूरे साल किसी रात में मेरे आका ने फरमाई है। और फिर इसके अलावा कि कोई औरत इमामत करे, औरत को इमामत का हक नहीं है।
इसलिए मेरे भाई आज की इस रात के अंदर कोई ख़ास इबादत नहीं है कि इसी इबादत को ज़रूरी करना है। जैसा आपका दिल चाहे वो इबादत करें। आपका दिल चाह रहा है तस्बीह पढ़ने के लिए, आप तस्बीह घुमाइए। आपका दिल चाह रहा है नफले पढ़ने के लिए, आप नफले पढ़िए। आपका दिल चाह रहा है कि मेरी पिछली जितनी कज़ा नमाजें हैं वो मेरी तमाम की तमाम आज रात में अदा कर लूँ, आप अदा करिए। लेकिन हर नमाज को अदा करना पड़ेगा, दो या चार रकातों से आपकी पिछली नमाजें अदा होने वाली नहीं है। इसलिए आज की रात में कोई खास इबादत नहीं है। इसलिए मेरे भाई फिर आगे बात आ जाती है कब्रिस्तान की, कब्रिस्तान के अंदर चले जाना चाहिए। लेकिन मेरे और आपके आका पूरी ज़िंदगी के अंदर सिर्फ एक मर्तबा कब्रिस्तान के अंदर गए हैं। वैसे मुझे और आपको जाना चाहिए, आठ दिन में, दस दिन में, महीने में मौका लगे तो चले जाना चाहिए। वहाँ जाकर के अपने कब्रों वालों को याद करना चाहिए, उनके लिए दुआएँ करनी चाहिए, उनके लिए जैसा मैं और आप चाहें, हाँ उनके लिए सवाब की बातें करनी चाहिए। लेकिन उसके अलावा ये समझना कि इस रात में जाना बड़ी फजीलत है, इस रात के अंदर जाना या इकट्ठे होकर के जाना या ग्रुप बना करके जाना या इसी तरीके से कब्रों पर जा करके, हाँ कोई रोशनी का इंतजाम करना, वहां जाकर के चिराग जलाना या भीड़ इकट्ठी करके कब्रिस्तानों में भीड़ लगाना, वहां शरबत चलाना, वहां जाकर के खाने पीने की चीजें इस्तेमाल करना, यह तमाम की तमाम बिदात हैं। शरीयत से इनका कोई ताल्लुक नहीं है, शरीयत से इनका कोई ताल्लुक नहीं है। इसलिए मेरे भाई कब्रिस्तान जा सकते हैं लेकिन तन्हा जाएं, अकेले जाएं, भीड़ के साथ नहीं, इकट्ठे होकर के नहीं, वहाँ जाकर के रोशनियाँ फैला करके नहीं, वहाँ जाकर के शरबत या कोई और चीज़ खाने के लिए नहीं, बल्कि मना कर दें कि हमारे कब्रिस्तान सजाने की ज़रूरत नहीं है, हमारे कब्रिस्तान में खाने पीने की चीज़ें लगाने की ज़रूरत नहीं है, हमारे कब्रिस्तान में ये चीज़ें लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप समझते हम खर्च कर रहे हैं हमें सवाब मिलेगा, कोई सवाब इस शरबत पर नहीं है, कोई सवाब इस खाने पर नहीं है जो आपने कब्रिस्तान में लगा रखा है, जो आपने खाने पीने की चीज़ें कब्रिस्तान में रख रखी हैं। अगर कोई इस नाम का चंदा भी मांगने आए तो उसको सख्ती से मना कर दी जाए कि मेरे पास इस काम के लिए कोई पैसा नहीं। आप खर्च करें अपने उलमा से मालूम करके। इसलिए मेरे भाई मैं बात कहने चला कि इस रात के अंदर कोई ख़ास इबादत नहीं, जैसा दिल का है उस तरह इबादत करें, और अगर न दिल चाहे तो आप आराम करें, आप नींद सो जाएं, कम अज़ कम गुनाह के अंदर मुलव्वस तो ना होंगे, कम अज़ कम घूमने फिरने वालों की हाँ उस जमात के अंदर शामिल तो नहीं होंगे जो सिर्फ जागने को इबादत समझते हैं, जो सिर्फ इस पूरी रात को जाग कर के गुजारने को इबादत समझते हैं। हाँ कुछ अल्लाह के बंदे देखे हैं कि एक दफा घर में सलाम करके आ गए, अब फजर तक दोबारा नहीं जाएंगे। क्यों? इसलिए कि मैं तो अपने अम्मी अब्बू को सलाम करके आ गया था, अब तो फजर के बाद ही सलाम करूंगा। कोई मस्जिद में पड़ा हुआ है, कोई मस्जिद में सो रहा है, कोई जहां जिसको मौका मिला, ओ अल्लाह के बंदे किस चीज की सजा काट रहा है? शरीयत में तो ये चीजें नहीं है कि तू मस्जिद के अंदर आकर के सो, या किसी का तख्त खाली पड़ा हुआ है वहां सो, या जहां तुझको मौका मिला वहां सो। ओ अल्लाह के बंदे अगर तेरा बदन इबादत को कह रहा है तो इबादत कर, वरना जाकर के घर पर सो जा, तुझे कोई गुनाह नहीं मिलेगा, तुझे कोई आजाब नहीं मिलेगा। ये नौजवानों ने अपनी तरफ से नई नई इबादतें कर रखी हैं। लिहाजा मेरे भाई इंशाल्लाह इरादे करें कि अगर इबादत को दिल चाहेगा, बदन इजाज़त देगा तो हम इबादत करेंगे, वरना किसी को परेशान नहीं करेंगे, वरना किसी की तकलीफ का ज़रिया नहीं बनेंगे। इसलिए मेरे भाई इस रात के अंदर कोई ख़ास इबादत मेरे अल्लाह ने, कोई ख़ास इबादत मेरे महबूब ने, कोई ख़ास इबादत सहाबा ने इस रात के अंदर नहीं रखी है। इसलिए आप परेशान ना हो और मुझ जैसे गरीब को भी परेशान ना करें। अजी क्या पढ़ना है, कितनी मर्तबा सूरह इखलास पढ़नी है, अजी कौन सी नियत बांधनी है? ओ मेरे भाई, ओ अल्लाह के नेक बंदो, किसी को परेशान न करें और ख़ास तौर से परेशान न करें। जैसा दिल चाहे वैसी इबादत करें, जैसा आपको इबादत करनी आती है वैसी इबादत करें। आप नमाज पढ़ सकते हैं नमाज पढ़ें, आप कुरान पढ़ सकते हैं कुरान पढ़ें, लेकिन इस वजह से परेशान करना कि जी कितनी मर्तबा सूरह इखलास पढ़नी है, 100 मर्तबा पहली रकात में और 400 मर्तबा
दूसरी रकात में और 800 मरतबा उससे आगे वाली रकात में, हजरत किस तरीके से तरीका है, ये कहाँ से लेकर के आए मैं और आप? शरीयत के अंदर तो ऐसा कुछ नहीं है, शरीयत में ऐसा कोई पाबंद मुझे और आपको नहीं बनाया, जिस तरह दिल चाहे उस तरह इबादत करें और न दिल चाहे जाकर के आराम करें, जाकर के सो जाएं, अपने घर वालों के पास जाकर के सो जाएं, आराम करें, रास्तों पर लोगों को परेशान न करें। पुलिस के कर्मी हमारी हिफाजत के लिए जो मामूर किए गए हैं उनके तमाम के तमाम कानून को फॉलो करें। और नौजवानों, आज की रात में सबसे ज़्यादा शिकायतें मुस्लिम नौजवानों की आती हैं, पुलिस वाले बेचारे सिर्फ हमदर्दी में मुझे और आपको कुछ नहीं कहते, अगर चाहें तो मुझे और आपको सज़ा दे दें, अगर चाहें तो मेरे और आपके ऊपर हाँ पैसों का ऐसा बोझ डाल दें कि जो मेरे और आपके बस में ना हो, लेकिन उनकी हमदर्दी होती है, अल्लाह उनके दिल में हमदर्दी डालता है जो मुझे और आपको कुछ नहीं कहते। लेकिन याद रखना मेरी और आपकी हरकतों की वजह से इस्लाम बदनाम होता है, मेरे और आपकी इन शैतानियत की वजह से इस्लाम बदनाम होता है। वो लोग ये नहीं सोचते कि हरकतें करने वाले कौन हैं, वो ये कहते हैं कि इनके इस्लाम में ऐसे ही होगा, इनके मजहब में ऐसे ही होगा, इस तरह से मोटरसाइकिलें चलाना इनके इस्लाम में होगा, इस तरह से रास्तों पर लोगों को परेशान करना, आने जाने वाले मुसाफिरों को परेशान करना, हाँ इनके इस्लाम में होगा, इनके मजहब में होगा। हमने शहर के अंदर देखा मेन रोड, वहां पर खाने पीने की चीजों की वजह से भीड़ लग जाती है, आने वाले मुसाफिरों को दिक्कत होती है, दुश्वारियां होती हैं, लेकिन मैं और आप जरा सा नहीं समझते कि इस हल्के से सवाब में हम तकलीफ पहुंचा रहे हैं, और ये तकलीफ पहुंचाना नाजायज है, हराम है। हम ये नहीं समझते, अपने घरों पर रहकर के इबादत करनी नहीं आती, मेरे और आपके आका हजरत आयशा के हुजरे के अंदर इबादत कर रहे हैं, हालांकि हुजरा मस्जिद से मिला हुआ है, आप अगर चाहें तो मस्जिद के अंदर जाकर के इबादत करें, लेकिन मेरे आका हजरत आयशा के हुजरे में सजदे में पड़े हुए हैं, हजरत आयशा के हुजरे में अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, अपने अल्लाह को याद कर रहे हैं। क्या मेरी और आपकी नमाजें अल्लाह के नबी से भी आगे बढ़ गई? मेरी और आपकी इबादतें अल्लाह के नबी से भी आगे बढ़ गई? हाँ, अगर घर में कोई मजबूरी है, घर में कोई दिक्कत है, दुश्वारी है, तो आप मस्जिद में आकर इबादत कर सकते हैं, आप मस्जिद में आकर अल्लाह को याद कर सकते हैं, हाँ, लेकिन मस्जिद में सोने की इजाज़त नहीं, मस्जिद में बिस्तरें लगाने की इजाज़त नहीं। हाँ, अगर कोई मुसाफिर है, दीनी जमात मस्जिद के अंदर आई हुई है, उन सब को इजाज़त है कि वो अपने बिस्तरे लगा करके आराम करें, लेकिन उसके अलावा महल्ले के लोग जिस तरह सराय बना लेते हैं, मकामी लोग मस्जिद को सोने का अड्डा बना लेते हैं, याद रखना मेरे भाई, आप घर पर जा कर के सो जाइए, आपको कोई गुनाह नहीं है, आपके सवाब में कोई कमी आने वाली नहीं है, आपके बदन ने जितनी इबादत के लिए कहा आपने उतनी इबादत कर ली, उसके अलावा आप जाइए अपने घर पर जाकर के आराम करिए। दूसरे मुसलमानों को भी इजाजत नहीं कि किसी मुसलमान को लान तान करें। अरे, आज की रात भी सोएगा? आज की रात भी तूने सोने की कर ली? अरे, कैसा मुसलमान है? आज के बाद कोई नजर नहीं आएगा मस्जिद के अंदर, लेकिन हाँ, आज की रात जागना बड़ी इबादत समझ लिया है, बड़ा सवाब समझ लिया है, हालांकि इस रात में जागना कोई इबादत नहीं है, कोई सवाब नहीं है। अगर जाग सकते हैं तो इबादत करके जागें, अपने अल्लाह को राज़ी करके जागें, अपने अल्लाह के सामने आंसू बहा करके जागें। लिहाजा ये कुछ बिदअतें जो मेरे और आपके अंदर हैं, उसके अलावा ये आतिशबाजियाँ, ये पटाखों का फोड़ना मेरे भाई, ये बिल्कुल नाजायज़, और ये गैर अक्वाम से तशाबो, और ये गैर अक्वाम से मुतशाबे। लिहाजा मेरे आका ने फरमाया, मन तशब्बा बिकौमिन फहुव मिनहुम, जो किसी कौम से मुशाबहत इख्तियार करेगा वो उन्हीं की जमात से है। लिहाजा अपने बच्चों को पैसे इसलिए ना दे कि ये आतिशबाजी करेगा, ये इन बच्चों के जरिए से पटाखे फोड़ेगा, माँ बाप कतन अपने पैसे ना दे। लिहाजा अगर किसी बाप को मालूम है या किसी माँ को मालूम है कि जो पैसे ले जा रहा है इससे आतिशबाजी करेगा, याद रखना बेटे के साथ माँ और बाप भी गुनाहगार होंगे, माँ और बाप भी गुनाह में डूबेंगे। लिहाजा अपने बेटों को आतिशबाजियों के लिए पैसे देना, अपने बेटों के लिए घूमने फिरने के लिए पैसे देना, लोगों को परेशान करने के लिए पैसे देना,
याद रखना माँ और बाप दोनों के दोनों गुनाह के अंदर डूब जाएंगे। इसलिए मेरे भाई इस रात में अपने आप को आतिशबाजियों से भी बचाना है, अपने बच्चों को भी बचाना है। ओ अल्लाह के नेक बंदों, ये रात सिर्फ इबादत के लिए है, और इबादत भी वो कि जितना तुम्हारा बदन चाहे, जितना तुम्हारा दिल चाहे, उसके अलावा अपने बदन पर बोझ न डालो, अपनी नींद पर बोझ न डालो, अपनी आंखों पर बोझ न डालो, वरना ये बदन का हक दबाना होगा। अगर बदन कह रहा है कि अब सो जाइए, अब मैं थक चुका हूँ, आंखें कह रही हैं कि अब मेरे बस में बात नहीं है, लिहाजा मेरे भाई अपने बदन की बात मान लीजिए और जाकर के आराम करिए, जाकर के सुकून तलाश करिए, जाकर के सो जाइए और किसी को लान तान न करिए। अरे सुबह को उठ करके पूछते हैं, क्या पूरी रात जागा था या आधी रात जागा था, कब सोया था जाकर के? अरे बड़ा मुसलमान है तू, तेरे तो ईमान बड़ा कमज़ोर है, तू तो पूरी रात जागा ही नहीं। मैं पूरी रात जागता रहा, कभी उस वाले जलसे में गया, कभी इस वाले प्रोग्राम में गया, कभी मोटरसाइकिल लेकर के पुला पुल पर गया। अरे बड़ा सवाब का काम किया, तू तो रात ही जिहाद पर से आया है, तू तो रात ही दीन को मजबूत करके आया है। ओ अल्लाह के नेक बंदो, क्यों गुनाह के अंदर मुलव्विस होते हो इबादत के नाम पर, क्यों गुनाहों के अंदर अपने आप को डुबोते हो इबादत के नाम पर? ओ अल्लाह के नेक बंदो, आज की रात तो ऐसी बरकतों वाली रात है। मेरा और आपका अल्लाह आज की इस रातों में अपने बंदों को माफ़ करने के लिए हाँ बिल्कुल तैयार रहता है। अगर कोई रुको में मिले, मेरे फरिश्ते, मेरे अल्लाह के फरिश्ते अल्लाह से कहते अल्लाह रुको में है, मेरा अल्लाह माफ़ी का ऐलान करता है। और मेरे भाई आज की रात तो बड़ी फजीलत वाली इस्मान अगर भी है, आओ अपने अल्लाह से माफी मांग लो, आओ अपने अल्लाह को मना लो, हाँ आज अल्लाह तमाम गुनाहगारों को मेरा अल्लाह माफ करने के लिए तैयार है। लेकिन कुछ गुनाहगार हैं जिनकी इस रात के अंदर भी बख्शिश होने वाली नहीं, जिसकी इस रात के अंदर भी अल्लाह की तरफ से परवाना मिलने वाला नहीं, लिहाजा वो कौन कौन है आओ तुम्हें बतलाता चलूं। एक तो शिर्क करने वाला, अल्लाह के साथ किसी को शरीक करने वाला, आज उसकी बख्शिश का ऐलान नहीं। इसी तरीके से आज की रात में नशा करने वाला, इसकी भी बख्शिश का ऐलान नहीं। आज की रात में रिश्ते नातों को तोड़ने वाला, इसकी भी बख्शिश का ऐलान नहीं। आज की रात में हाँ जो नशा करते हैं, और सुन लो नौजवानों, और सुन लो नौजवानों, बड़ी तेजी के साथ नशे की तरफ जा रहे हो, बड़ी तेजी के साथ नशा आज नौजवानियों की जिंदगी के अंदर आ रहा है। हाँ जरा जाकर के देखो, उन ठेकों पर सबसे ज्यादा मुसलमान लड़के नजर आ रहे हैं, सबसे ज्यादा, और ज्यादा से ज्यादा 15 और 20-25 साल की उम्र के दरमियान के नौजवान लड़के आज शराब की महफिल बनाए हुए हैं, आज शराब की महफिल सजाए हुए हैं। रब्बे काबा की कसम, आज शराबी की मकबरत होने वाली नहीं है। फरमाया मेरे आका ने, आज की रात माँ बाप के नाफरमान की भी बख्शिश होने वाली नहीं है। अपनी माओ को बड़ा सताते हो, अपने बाप का बड़ा दिल दुखाया, आज की रात माँ बाप के नाफरमान की भी बख्शिश होने वाली नहीं है। कितने ही सर पीट लेना, कितने ही आंसू बहा लेना, अगर माँ बाप नाराज हैं तो मेरे अल्लाह की तरफ से बार बार यही हुक्म आएगा, और मेरे बंदे कहाँ खुशामद कर रहा है जब पहले अपनी माँ के दिल को समझा ले, जब पहले अपने बाप के आंसुओं को पूछ ले। अगर एक मर्तबा तने अपने बाप के दिल को सुकून पहुंचा दिया, मेरी तरफ आने की जरूरत नहीं है, मैं तेरी तमाम हाजतें पूरी कर दूंगा, मेरे सामने सर झुकाने की जरूरत नहीं है। माँ बाप का तो दिल दुखाते हैं, आकर के मस्जिदों में पड़ जाते हैं, क्योंकि मेरी तो बीवी खुश है, बीवी से इजाजत लेकर के आया, आज माँ भी तो तेरा इंतजार कर रही होगी कि आज शबे बरात की रात में मेरा लाडला मेरे पास आएगा। हाँ मुझसे लड़ कर के गया है, मैंने उसे गुस्से में कुछ कह दिया था, लेकिन कोई त्यौहार ऐसा नहीं जाता जिस पर किसी का बेटा नाराज होकर के गया और माँ दरवाजे की तरफ न देखती हो, काश मेरा बेटा अभी थोड़ी देर के अंदर आएगा, अभी थोड़ी देर के अंदर मेरे पास आएगा। लेकिन बेटा कहाँ, बेटा तो बिदातों में लगा हुआ है, माँ से ज़्यादा रास्तों पर घूमने में सवाब समझ रहा है, माँ से ज़्यादा नफले पढ़ने में सवाब समझ रहा है,
माँ से ज्यादा तस्बीहात पढ़ने में सवाब समझ रहा है, तू इंतजार करती रहना, वो पूरी रात तेरे पास नहीं आएगा। याद रख लेना ए अल्लाह के नेक बंदो, अगर माँ और बाप को नाराज कर रखा है, रब्बे काबा की कसम मेरी और आपकी इबादतें अल्लाह को राजी नहीं कर सकती। पूरी रात सर पटक लेना, पूरी रात रुको और सजदे में पड़े रहना, बार बार मेरे अल्लाह की तरफ से यही आवाज आएगी, वो बंदे कहाँ मेहनत कर रहा है, सिर्फ दो जुमलों के लिए तेरी माँ तरस रही है, सिर्फ दो जुमलों के लिए तेरा बाप तेरा इंतजार कर रहा है। जा जा करके अपने बाप को कह दे, अब्बा जान मुझसे गलती हो गई, अम्मी जान मुझसे गलती हो गई, उधर तेरी माँ बाप तुझे माफ करेंगे, इधर मैं माफी का परवाना बगैर कहे तेरे पास भिजवा दूंगा, मेरे पास आने की जरूरत नहीं है। अपने माँ बाप को राजी कर ले। क्या फरमाया था मेरे आका ने, रिजल रब्बी फी रिजल वालिद व सख्त रब्बी फी सख्त वालिद, कि जिसको ये देखना हो मेरा अल्लाह मुझसे राजी है या नाराज है, वो अपने माँ बाप की तरफ देख ले, वो अपने माँ बाप की तरफ देख ले। इसलिए मेरे भाई, आज माँ बाप के नाफरमान की कोई बख्शिश नहीं, आज माँ बाप को नाराज करने वाले की कोई बख्शिश नहीं। जा पहले अपनी माँ के कदमों पर सर रख दे और जा करके माफी मांग ले। इतनी खुशामद जहाँ तू अल्लाह की कर रहा है, तेरी माँ तेरे दो जुमलों के लिए तरस रही है, तेरा बाप दो जुमलों के लिए तरस रहा है, बस तेरी जबान से निकलने की देर है और माँ का कलेजा फटने को तैयार है, माँ के आंसू निकलने के लिए तैयार है। और जहाँ आंसू निकले और माँ ने यह कह दिया मैंने माफ कर दिया, मेरे अल्लाह ने माफ कर दिया, जा तुझे अल्लाह तेरे तमाम गुनाहों को माफ कर देगा। लेकिन नहीं है वक्त, बीवी नाराज हो जाएगी, ससुराल वाले नाराज हो जाएंगे। ओ अल्लाह के बंदे किधर चला, अपनी बीवी के हुकूक अदा कर जितने अल्लाह ने रखे हैं, लेकिन बीवी के चक्कर में आकर अपनी माँ को नाराज न कर, अपने बाप को नाराज न कर। वरना याद रखना ये ऐसे मौके आते रहेंगे जाते रहेंगे, लेकिन तेरी बख्शिश का कोई ऐलान अल्लाह की तरफ से नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? इसलिए कि तूने अपने माँ बाप को नाराज कर रखा है। इसलिए मेरे भाई मैं गुफ्तगू करने चला, ओ अल्लाह के बंदो, आज माँ बाप के नाफरमान की अल्लाह बख्शिश नहीं करेगा, आज चुगलखोर की बख्शिश नहीं, आज हसद रखने वाले की, आज अपने दिल में मैल कुचैल रखने वाले की, ओ अल्लाह के बंदो, आओ जो काम करने के मैं और आप वो काम करें, आओ अपने भाइयों से माफी मांगे, आओ फरमाया कि जो दो मुसलमान आपस में बात नहीं करते होंगे, आपस में कता ताल्लुक रखते होंगे, आपस में कई कई जमाने हो गए आपस में बात नहीं करते दुनिया की वजह से, अल्लाह आज उनकी भी बख्शिश नहीं करेगा, आज अल्लाह उनके भी बख्शिश के फैसले नहीं करेगा। आओ अपने मोमिन भाइयों से आपस में सलाम करें, आओ अपने मोमिन भाइयों को आपस में गले से लगा लें, आओ अपने मोमिन भाइयों से माफी मांग लें, आओ अपने मोमिन भाइयों को माफ कर दें अगर चाहते हो, वरना अल्लाह की तरफ से बख्शिश इतनी आसान नहीं है कि दो रकात पढ़ी और सजदे में चले गए और अल्लाह की तरफ से बख्शिश का ऐलान हो गया, इतना आसान नहीं है अल्लाह का माफ करना। लिहाजा मेरे भाई, हाँ मेरा अल्लाह, जब ये तमाम की तमाम गलतियां मेरे और आपके अंदर से खत्म हो जाएंगी, मैं और आप नशे से तौबा कर लेंगे, मैं और आप चुगली और हसद से तौबा कर लेंगे, मैं और आप किसी के खिलाफ साजिशें करने से तौबा कर लेंगे, शिर्क से तौबा कर लेंगे, यहाँ तक के माँ बाप के कदमों में जाकर अपने माँ बाप से माफी मांग लेंगे, फिर सुनो मेरा अल्लाह क्या कह रहा है। मेरा अल्लाह फिर आपको सुबह के वक्त में ऐसा कर देगा जैसे गोया कि आज ही आप पैदा हुए हैं, कोई गुनाह नहीं, कोई आपके ऊपर बोझ नहीं, अरे कल कयामत का मैदान होगा। मेरा अल्लाह एक बड़े गुनाहगार के बारे में फरमाएगा, जाओ हमने इसको जन्नत दे दी है। फरिश्ते जाकर के उससे कहेंगे, ओ अल्लाह के बंदे चलो हम तुम्हें जन्नत में लेने आए हैं, जन्नत का दरवाजा तुम्हारे लिए खुला हुआ है। वो नौजवान ताज्जुब में पड़ जाएगा और कहेगा, नहीं नहीं वो फैसला मेरे लिए नहीं होगा, वो कोई और होगा, मैं तो बड़ा गुनाह में डूबा हुआ। लिहाजा वो फरिश्तों की बात को नहीं मानेगा क्योंकि उसने पूरी जिंदगी के अंदर गुनाह ही ऐसे किए होंगे। लेकिन फरिश्ते कहेंगे, ओ अल्लाह के बंदे अल्लाह का हुक्म है, चलो हम तुम्हें जन्नत में लेने आए हैं। लेकिन इसे यकीन नहीं होगा क्योंकि इसको याद है मैंने कितने गुनाह किए, रातों के अंधेरों में दिनों के उजालों में मैंने कितने गुनाह किए हैं। वो यकीन होने के लिए उसे तैयार ना होगा। मेरा अल्लाह फरिश्तों को हुक्म देगा, फरिश्तों इस गुनाहगार को, इस मेरे बंदे को मेरे पास लाओ। चुनाचे उस बंदे को अल्लाह के पास लाया जाएगा,
अल्लाह चारों तरफ से पर्दा करा लेगा, ये फिर ताज्जुब में पड़ जाएगा, मेरा अल्लाह मेरे साथ क्या करने वाला है। लिहाजा जब पर्दे चारों तरफ से हो जाएंगे, अल्लाह और बंदा मौजूद है, मेरा अल्लाह कहेगा क्या मेरे बंदे तुझे शक है कि मैं तुझे जन्नत दे सकता हूँ, तुझे शक है, तुझे अब भी शक हो रहा है कि मैं तुझे जन्नत में नहीं भेज सकता। चुनाचे मेरे भाई अल्लाह से फरमाएगा ये बंदा, अल्लाह मैं कहाँ, जन्नत कहाँ, तू जानता है मैं कितना गुनाहों में डूबा हुआ था, कितने गुनाह कर रहा था। मेरा अल्लाह फरमाएगा तुझे मेरे गुनाह, तुझे तेरे गुनाह तो याद हैं, क्या मेरी बख्शिश का भी याद है, क्या मेरी रहमतों का भी याद है। मैं हर मर्तबा बंदों के जरिए, उलमा के जरिए तुम्हें यही सबक दिया करता था, तो गुनाह कर, माफी मांग, मैं तुझे माफ कर दूंगा। तुझे अपने गुनाह तो याद है लेकिन मेरी रहमत के बारे में भी याद है, मेरी बख्शिश के बारे में भी याद है। ये बंदा मुस्कुराएगा, अल्लाह हाँ याद है, मेरा अल्लाह फरमाएगा अगर याद है तो जा मैंने तुझे जन्नत अता कर दी है। ये बंदा कहेगा अल्लाह, फिर तहज्जुद में मेरा अल्लाह याद दिलाएगा, मेरा अल्लाह याद दिलाएगा। याद कर उस वक्त को जब एक मर्तबा तुझे बड़ा गुस्सा आ रहा था और तेरी बीवी तेरे सामने जबान चला रही थी, तुझे बड़ा गुस्सा आ रहा था, अगर तू चाहता तो कुछ भी फैसला कर देता, अगर तू चाहता तो अपनी बीवी पर हाथ उठा देता, लेकिन तूने सिर्फ इस वजह से कि बीवी है, अल्लाह की बंदी है, कोई बात नहीं अगर जबान चला रही है, तूने अपनी बीवी को ये कहकर कि ये अल्लाह की बंदी है, कोई बात नहीं इसे किसी बात पर गुस्सा आ रहा होगा, और तूने अपनी बीवी को माफ़ कर दिया था कि हमें अल्लाह भी तो माफ़ कर देता है, जब तूने मुझसे इतनी बड़ी उम्मीद लगाई थी, तूने मेरी बंदी को माफ़ कर दिया था, क्या मैं तुझे आज माफ़ नहीं कर सकता, जा जन्नत तेरे लिए खुली हुई है। इसलिए मेरे भाई, मेरा और आपका अल्लाह मुझे और आपको आज की रात माफ़ करने के लिए तैयार है, लेकिन इरादे करें कि इंशाल्लाह कोई बिदअत हमारी आज की रात में अदा नहीं होगी। इरादे करते ना इंशाल्लाह, कोई बिदअत जिन जिन के लिए मना किया गया, इंशाल्लाह कोई बिदअत मेरी और आपकी ज़िंदगी में आज की रात में नहीं आएगी। इबादत को दिल चाहेगा करेंगे, नहीं दिल चाहेगा जा कर के सो जाएंगे, किसी को परेशान नहीं करेंगे, कोई अपनी तरफ से इबादत अपने दिमाग से नहीं करेंगे। अपनी माएँ बहनों से भी कहने चला हूँ, कोई सलावत तस्बीह की जमात न करे, कोई हमारी बहन एक जगह होकर के जमात न करें, एक जगह बैठ कर के कुरान न पढ़ें। अगर घर की कुछ माएँ बहनें हैं, बेटी है, बहन है, एक जगह बैठ कर के इबादत करना चाहती हैं, कुरान पढ़ना चाहती हैं, तो घर के लोगों को इजाज़त है, लेकिन बाहर के लोगों का एहतमाम करना, बाहर की औरतों का एहतमाम करना, ये शरीयत के अंदर बिदअत है, इसकी कोई असल वजह नहीं है। हाँ, कोई ऐसी अल्लाह की बंदी हो जिस पर नमाज पढ़नी ना आती हो, जिस पर इबादत करनी ना आती हो, ऐसी अल्लाह की बंदी को अपने घर पर इसलिए बुलाना ताकि मैं इसको नमाज सिखा दूँ, ताकि मैं इसको इबादत करने का तरीका सिखा दूँ, तो उस सिखाने की नीयत से तो आपस में एक दूसरे के घर जा सकते हैं, लेकिन ख़ास एहतमाम करना इबादत का, ये इस शरीयत के अंदर जायज़ नहीं है। करेंगे ना इन बातों पर अमल, अपने माँ बाप से माफ़ी मांगेंगे ना इंशाल्लाह, अपने मोमिन भाइयों से जिनसे हम बात नहीं करते उनसे इंशाल्लाह आपस में बात करेंगे ना, उनको सलाम करेंगे, किसी की चुगली, किसी के लिए हसद नहीं, किसी की तरफ से बदगुमानी नहीं, कोई माफ़ी मांगने आएगा माफ़ कर देंगे, किसी को हमने तकलीफ पहुंचा रखी है इंशाल्लाह हम उससे जा कर के माफ़ी मांग लेंगे, ताकि आज की रात बख्शिश की रात है, आज की रात बड़ी अहम फैसलों की रात है, कहीं हमारे ज़रा से गुनाह की वजह से ये मौका हमारे हाथ से निकल जाए और हम बख्शिश से रह जाएं। इसलिए जिन बातों पर कहा गया उन बातों पर इंशाअल्लाह मैं और आप तमाम मिलकर के अमल करेंगे, करेंगे ना भाई इंशाअल्लाह। उसके अलावा भाई अब 5-7 मिनट के लिए आप हजरात छुट्टी की वजह से अपने घरों पर आए हुए हैं, और सिर्फ आपसे 5-10 मिनट की दरख्वास्त ये है, जितने भी आप हजरात बैठे हुए हैं, मेरे भाई हमारे मस्जिद के अंदर काम चल रहा है, आप होली की छुट्टी या सरकारी छुट्टी जैसे भी बरात की वजह से